हेलो फ्रेंड्स, आर्ट रूम में आपका स्वागत है। मेरा नाम है राजा वर्मन और आज हम एक बहुत अमेजिंग ड्राइंग बनाने वाले हैं। आज के बाद आप भी ऐसे अमेजिंग ड्राइंग बहुत इजीली बना सकते हैं। तो चलते हैं सीधा ड्राइंग पे। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं कि हमारा जो आर्ट है एकदम कंप्लीट हो चुका है। अब हम इसे कलर करेंगे, तो आप भी जल्दी बना लीजिए। इसे हम एक साथ कलर करेंगे। तो चलते हैं, हम इसे अब कलर स्टार्ट करते हैं।
फ्रेंड्स आप देख सकते हैं कि हमारा जो आर्ट है एकदम कंप्लीट हो चुका है। तो आपको अगर अच्छा लगा है ड्राइंग तो प्लीज़ लाइक कर दो, कमेंट कर दो और फ्रेंड के साथ शेयर कर दो और कमेंट करके बताना है कि आपको नेक्स्ट वीडियो कैसा चाहिए। हम कोशिश करेंगे कि आपका पसंद का वीडियो बनाने के लिए। तो प्लीज़ लाइक कमेंट शेयर कर देना। थैंक यू सो मच।